अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब। उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। 5 फरवरी को मेरी बर्थडे होती है, कश्मीर डे वाले दिन। मैं सबको छुट्टी करवा देती हूँ। थैंक यू बोलो मुझे। घर में सब ने मुझे गिफ्ट दिए थे तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को भी अपने गिफ्ट दिखा दूँ। सबसे पहले हम अरहब का गिफ्ट खोलेंगे। कार्ड पे क्या लिखा हुआ है, हैप्पी बर्थडे। अंदर लिखा है हैप्पी बर्थडे बब्बू फ्रॉम अरहब, और ये नीचे अरहब बना हुआ है। इसको फुफ्फो बोलना नहीं आता इसलिए मुझे बब्बू बोलता है। डब्बे अच्छे हैं, वैसे ज्वेलरी रखने के काम आएंगे। और ये देखें डब्बे में क्या है। भाई कहते हैं कि अरहब ने जिस पे हाथ रखा मैं वो वाला गिफ्ट ले आया। अरहब साहब ने इस पे हाथ रखा था तो ये वाला गिफ्ट लेके आए वो। चलते हैं अगले गिफ्ट की तरफ। ये मुझे दिया है छोटी भाभी ने, माहीन आपी ने। अच्छा, ये वाला गिफ्ट मैं पहले ही देख चुकी थी। मैं भाभी के अलमारी से दुपट्टा लेने गई तो वहाँ पे ये पड़ा हुआ था, लेकिन मैंने किसी को भी नहीं बताया कि मैंने देखा है। मरियम परवेज़ कॉस्मेटिक्स। ये है जी मरियम परवेज़ की बाउंटी पैलेट। इसका मैं फुल रिव्यू भी आपको दूंगी इंशाल्लाह जल्दी। अभी मैं आपको ऐसे ही खोल के दिखा देती हूँ। इसका डिटेल्ड रिव्यू मैं आपको किसी और वीडियो में दूंगी। ये रही अंदर से पैलेट, बहुत अच्छी है। थैंक यू माहीन आपी। उसके बाद है जी भाई और भाभी का गिफ्ट। इसमें ये शर्ट है, मैं आपको दूसरी तरह दिखाती हूँ। ये वाली शर्ट है, ये शर्ट है बोनांजा सतरंगी की। बाजू इसके इस तरह से हैं। फ्रंट इसकी शॉर्ट है और बैक इसकी लॉन्ग है। जो शॉर्ट है फ्रंट वो आगे से गोल घेरा है उसका। और इसके साथ शॉकिंग दुपट्टा था। शॉकिंग कलर मेरे पास था तो मैंने चेंज करवा के ये वाला कलर ले लिया। ये दुपट्टा लाइमलाइट का है। और उसके साथ था वाइट ट्राउज़र डाइनर्स का, वो मैंने चेंज करवा के ये वाली शर्ट ले ली थी। अगले दिन ही मैं चेंज करवा के ले आई थी। और इसका घेरा गोल है। फिर लास्ट गिफ्ट है असद भाई का। ये भी बोनांजा सतरंगी की शर्ट है। कुछ दिन पहले मैं गई थी बोनांजा सतरंगी पे। उनकी शर्ट्स बहुत प्यारी प्यारी थी लेकिन महंगी थी, सेल में भी महंगी थी। ये है इसके बाजू का डिज़ाइन, लेकिन इनके प्रिंट्स भी अच्छे थे और शर्ट्स भी प्यारी थी। ये इसके बाजू का डिज़ाइन, और इसके घेरे पे भी ऐसे ही डिज़ाइन बना हुआ है। उम्मीद है कि आपको मेरे गिफ्ट्स पसंद आए होंगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। और ये ट्वीटी मैंने ली थी ब्रेकआउट से 500 की। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।